वजह से क्रैश हुआ। तो देखो यारो, हर प्लेन के अंदर एक बॉक्स होता है जिसे कहते हैं ब्लैक बॉक्स। इसको प्लेन में सिर्फ इसीलिए लगाया जाता है ताकि अगर प्लेन क्रैश हो जाए या कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो तो उसका रीजन इस ब्लैक बॉक्स के जरिए समझा जा सके। ब्लैक बॉक्स के दो मेन पार्ट्स होते हैं। पहला FDR यानी फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर, ये प्लेन के टेक्निकल डेटा को रिकॉर्ड करता है जैसे स्पीड, एल्टीट्यूड और इंजन की इन्फॉर्मेशन वगैरह। इसका दूसरा पार्ट होता है CVR यानी कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर। ये पार्ट मेनली पायलट की और कॉकपिट की आवाजें रिकॉर्ड करता है। तो फ्लाइट के क्रैश होने की वजह इसी बॉक्स के जरिए पता लगाई जाती है। बता दूं कि ये बॉक्स फ्लाइट के क्रैश होने के बाद भी डेटा सेव रखता है। लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।